ये भाई हेलो हेलो हेलो, ये आप क्या कर रहे हो? ये क्या है? भाई देखो क्या कर रहे हो, ये तरीका है क्या? क्या करो तुम यार? हाँ भाई क्या कर रहे हो? क्या क्या कर रहे हो आप? ठीक यो मास्क वास्क लगाओ यार, नज़ला हो रहा है तुम्हें, ये क्या कर रहे हो? हाँ ये नज़ला हो रहा है, ये मास्क वास्क लगाओ यहाँ पर, ये क्या कर रहे हो आप? खेर क्या क्या खेर है यार तबीयत सही नहीं है तबीयत सही है तो मास्क लगाओ ना, मास्क ये हाथ में रखा हुआ, मास्क लगाओ। यार नज़ला बहुत हो रहा है यार, मैं आपको क्या बताऊं, नज़ला हो रहा है यार सारा सीख चलो लिया खैर आपने यार। खैर ऐसे होती है नहीं यार। होता ना यार। आपने पूरे कपड़े घंटे नहीं करो यार, क्या कर रहे हो? नज़ला हो रहा ठीक है आप पे माजरत यार, माजरत माजरत माजरत। आपने गंदा कर दिए कपड़े, ये देखा आपने इधर जर्सिंग ना, चलो मैं दोबारा कर देता हूँ, साफ हो जाएगा। ये देखा आपने इधर लगा दी, ये देखा गंदा कर दिया सब आपने। चलो यार चलो, जाके दवाई थोड़ा मट्टी मट्टी लगा लेना, सेट हो जाए। ये यहाँ पे देखो आप, नहीं नहीं यार हाथ दूर करें आप, ये हाथ दूर करें। हेलो हेलो भाई क्या बदतमीजी है और यार तबीयत सही नहीं है, खराब है यार बहुत ज़्यादा, नज़ला हो गया है, नज़ला हो गया है। जाओ जाओ जाओ। हाँ तो गाइस आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी? देखो चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर अभी नहीं किया है तो, लाइक भी कर देना और शेयर भी कर देना, ठीक है।